तो गाइस ये देखिए कितना प्यार जताता है, कितना प्यारा बच्चा है देखिए। जबकि हमने इसको पालतू नहीं बना रखा है, ये कहीं बाहर से आता है और हम इसे रोटी देते हैं, खाना खिलाते हैं, पानी पिलाते हैं, उसी का लाड ये मेरे साथ कर रहा है। देखो कैसे कैसे कर रहा है मेरे साथ, कितना प्यार करता है बच्चा। पता नहीं लोग इनको कैसे मारते हैं। कालू बच्चा देख, ऊपर ऊपर देख बच्चा, ओए इधर देखो, अच्छा बच्चा है रे कालू। तो पैर पे क्यों घिसा है तुम? ओए काली तो क्यूट है तू, बैठ जा बैठ जा बच्चे। ये देखिए गाइस